हेलो दोस्तों, आज मैं आपको विकोरिल सिरप, विनकोल्ड सिरप, कोल्किन सिरप और सोलविन कोल्ड सिरप के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। ये सब सिरप बच्चों की बीमारी जैसे सर्दी, खांसी, आँख से पानी बहना आदि बीमारियों में उपयोग में लाई जाती हैं। लेकिन ध्यान रहे, ये सब सिरप आपको डॉक्टर की सलाह से ही लेनी चाहिए। इसकी डोज डॉक्टर निर्धारित करते हैं। यह बहुत अच्छी सिरप है जिसकी नाक में डालने की नज़ल ड्रॉप भी आती है। आप 6 महीने या 1 वर्ष के बच्चे को कैसे पहचानोगे कि बच्चे को सर्दी लग गई है? बच्चे को नींद न आना और माँ का दूध कम पीना, यह कारण है। बच्चे को सर्दी लगने के लक्षण अलग अलग हो सकते हैं, जैसे बच्चे को नींद न आना, बेचैनी होना, उधम मचाना, नाक बहना, दस्त और उल्टी होना और बच्चे को हल्का बुखार होना। इन सब लक्षणों से पता लगा सकते हैं कि बच्चे को सर्दी लग गई है। तो फिर आप इन चारों सिरप में से कोई एक सिरप बच्चे को दे सकते हैं। 6 महीने के बच्चे को 2.5 ml और उससे बड़े बच्चे को 5 ml तक सिरप दे सकते हैं। इन सब सिरपों का प्राइस 80 से 100 रुपये के करीब होता है। बड़ों के लिए इन सब सिरपों की टैबलेट भी आती हैं जो आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएंगी। उनका प्राइस 100 से 150 रुपये तक होता है। ठीक है दोस्तों, अब मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहना, जिससे मैं आपको नई नई वीडियो लाता रहूँ।